आहूजा SSA 250M। इस एम्पलीफायर में ऑडियो प्रॉब्लम है। तो दोस्तों देखिए हम कैसे इसको ठीक करते हैं, आप देखते रहिए। हम एम्पलीफायर में पावर स्विच ऑन कर दिया है। देखिए एक आवाज़ निकलता है, लेवल लाइट भी जलता है। हम गाने का वो सिग्नल नहीं दिया है, फिर भी लेवल लाइट जलता है। दोस्तों हमारा इस वीडियो आपको अच्छा लगे तो हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक भी कर दीजिए और बेल आइकन भी बजा दीजिए। फिर हम जब नया वीडियो ले आएंगे उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। तो देखिए हम कैसे इसको ठीक करते हैं। हम अक्स का वॉल्यूम कम कर दिया है, फिर भी लाइट जलता है, आज भी है। देखिए मास्टर वॉल्यूम कम करने से आज बंद हो जाता है। देखिए कैसे हम इसको ठीक करते हैं। पहले हम वेस्टिबुल बोर्ड में जो 3 ट्रांजिस्टर है 18 पॉइंट, उस ट्रांजिस्टर को हम चेक करेंगे। अभी हम वेस्टिबुल जो बोर्ड है उस बोर्ड को हम खोल लेंगे। उसके जो 3 ट्रांजिस्टर है 18 पॉइंट, उस 3 ट्रांजिस्टर में 2 ट्रांजिस्टर को हम चेंज करेंगे। उसके बाद वो आज नहीं कम हुआ तो फिर भी हम ड्राइवर स्टेज में काम करेंगे। वेस्टिबुल बोर्ड में 3 ट्रांजिस्टर है, हम 2 ट्रांजिस्टर चेंज कर देंगे, नया ट्रांजिस्टर लगा देंगे। अब देखिए हम ट्रांजिस्टर को खोल लिया है और नया 2 ट्रांजिस्टर लिया है 18 पॉइंट। इसी ट्रांजिस्टर को हम लगा देंगे। इस दोनों ट्रांजिस्टर को हम अच्छा से साफ कर लेंगे, उसके बाद हम इसको लगा देंगे। हम दोनों ट्रांजिस्टर को लगा दिया है। अभी हम इस एम्पलीफायर को चेक करेंगे। हम वॉल्यूम भी बढ़ा दिया है। देखिए आज नहीं बंद हुआ है, तो अभी हम ड्राइवर बोर्ड में काम करेंगे। तो अब देखिए वेस्टिबुल बोर्ड को हम फिट कर देंगे। ये बोर्ड ठीक है, ड्राइवर बोर्ड में प्रॉब्लम है, इसलिए हम ड्राइवर सेक्शन में जाएंगे, ड्राइवर सेक्शन में काम करेंगे। अभी हम ड्राइवर बोर्ड को खोल लिया है। इसमें जो 4007 ट्रांजिस्टर, हम इसी ट्रांजिस्टर को हम भी खोल लेते हैं। देखिए इस ट्रांजिस्टर को हम चेंज करके नया ट्रांजिस्टर लगा देंगे। तो इसे हम खोल लिया है। फोर 4007 इस ट्रांजिस्टर को हम लगा देंगे, क्योंकि इस ट्रांजिस्टर ख़राब होने से ऐसे आवाज़ होता है, इसलिए हम इस ट्रांजिस्टर को चेंज कर देंगे। हम इस ट्रांजिस्टर को सोल्डरिंग कर देंगे। सोल्डरिंग कर दिया है। अभी हम इस एम्पलीफायर को चेक करेंगे। एम्पलीफायर में हम पावर लाइन दे दिया है, मास्टर वॉल्यूम भी बढ़ा दिया है, ऑक्स वॉल्यूम भी बढ़ा दिया है,
सभी वॉल्यूम को बढ़ा दिया है। देखिए वो आवाज़ नहीं है। इस एम्पलीफायर ठीक हो गया है। अभी हम गाना चला के आप लोगों को दिखाएंगे, तो देखिए। दोस्तों आप लोग देख लिया है, इस एम्पलीफायर ठीक हो गया है। कुछ प्रॉब्लम हो तो हमको कमेंट कीजिए।